प्रीति, बाबू रो रहा है। अरे बाबू का रोज का हो गया है, वो रोता है फिर मैं उसके लिए कुछ लेके आता हूँ। अरे लेकिन वो बात नहीं है। तो अरे वो, अरे बोलो भी, गाड़ी चला रहा हूँ मैं। तुम घर आओ बताती हूँ। क्या है प्रीति, क्यों बुलाया? उधर देखो। अरे मेरा सॉन्ग। हाँ, सिर्फ ये तो बुला रहा था कि पापा ने मेरी कितनी अच्छी एक्टिंग की है। हाँ बेटा।